पिछले 5 दिनों से भारत के हर तीसरे व्यक्ति को सर्दी, जुकाम, खांसी, गले में खराश ऐसी प्रॉब्लम है वो फेस कर रहे हैं। अब इसका एक ऐसा उपाय मैं बताने वाला हूं जिसको यूज करके मात्र 1 दिन में आप इस प्रॉब्लम से बिल्कुल निजात पा सकते हैं। अब इसमें आपको करना क्या है, 4 बड़ी लौंग लेनी है, 2 इलायची लेनी है, उसको इस तरीके से गैस के ऊपर भून लेना है। भूनने के बाद में इसको एक कटोरी में आप डालेंगे, 2 बूंद अदरक, 2 बूंद शहद आप इसके अंदर मिलाएंगे और इसको एक पेस्ट बना लेंगे। और इस पेस्ट को दिन में आपको 2-3 बार अलग अलग टाइम पे लेना है और आप देखेंगे कि एक ही दिन में आपको इतना आराम मिल गया। अब इस वीडियो को भारत के हर एक उस व्यक्ति तक पहुंचाना है जो इस प्रॉब्लम से परेशान है।